ये है वज्राई वाटरफॉल। ये इंडिया का टॉलेस्ट वाटरफॉल है। यहाँ तक पहुँचना आसान नहीं। वाजराया फॉल्स की हाइट है 3212 फीट और इसके चारों ओर का लश रेन फॉरेस्ट। चाहे आपको एडवेंचर पसंद हो या नेचर के साथ कुछ पीसफुल पल बिताना हो, वज्राया फॉल्स आपको एक अनफॉरगेटेबल एक्सपीरियंस देगा। यहाँ पहुँचने के लिए सतारा तक आएं और वहाँ से लोकल ट्रांसपोर्ट या ट्रैक करें। बेस्ट टाइम टू विजिट है मॉनसून सीजन, यानी जून से सितंबर है।